पापा, आप मेरे लिए क्या गिफ्ट लाए? वही जिसकी तुम हमेशा जिद करती रहती हो। वाओ, बर्ड! मुझे तो एक बर्ड ही चाहिए थी। पापा, ये बर्ड पिंजरे में बहुत उदास दिख रहा है। इसकी दुनिया इस पिंजरे में नहीं, खुले आसमान में है। चलो इसे आजाद करते हैं। यार, इस सिटी में तो कितना पॉल्यूशन है। यहाँ तो सांस भी लेना मुश्किल हो गया है। इंसानों ने क्या कर दिया। हमारी गलतियों का परिणाम इन पक्षियों को भुगतना पड़ रहा है। मनुष्य को जिंदा रहना है तो पक्षियों का जिंदा रहना बहुत जरूरी है।